तो पतला होना किसे पसंद नहीं है। आज की डेट में सबको अपना अच्छा फिगर चाहिए। तो चलो इसके लिए हम एक वेट लॉस ड्रिंक बनाते हैं जो कि आपको आफ्टर योर मील्स रात को लेनी है। ठीक है, तो क्या करना है, 1 गिलास पानी लेना है, उसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स मेंशन्ड है जैसे जीरा, उसके बाद सौंफ, उसके बाद क्लोव और थोड़ी अदरक डाल देना अपने हिसाब से और सिनेमन डाल देना थोड़ी सी। उसके बाद उसको बॉईल करने दो। 1 गिलास लिया था, जब तक वो हाफ़ ग्लास ना हो जाए तब तक आपको बॉईल करना है। उसके बाद आप फ़िल्टर कर दो, जो भी है छान दो। बस आपकी वेट लॉस ड्रिंक रेडी है और पी लो।